देखिए फ्रेंड्स, सुबह का नज़ारा। अभी बस जॉब के लिए निकल रहे हैं और पता नहीं कैसे जाएंगे क्योंकि रोड दिख ही नहीं रहे हैं। क्योंकि स्टार्ट हुई है ना, अभी कोई नहीं आएगा क्लीनिंग वो सब करने रोड पे, तो अचानक सफाई कर रहे हैं। देखते हैं कैसे चलते हैं पूरा। बस फ्रेंड्स, हम निकल गए हैं और बहुत ज़ोरों से हैवी स्नो हो रहा है। ओके, मैं बैठ। रोड तो दिखेगी ही नहीं अभी पूरे रोड पर। होप सो मेन रोड क्लीन किया हो, पता नहीं अभी। ये तो हमारा कम्युनिटी का रोड है फ्रेंड्स। अभी देखते हैं बाहर जाकर। आई डोंट थिंक सो किया होगा क्योंकि अभी ही मतलब स्टार्ट ही है, तो तुझे गाड़ी आ चढ़। तो ये देखिए मेन रोड पर भी वैसा का वैसा ही है। और इस पे तो 20 या उससे ज़्यादा स्पीड पे चला ही नहीं सकते। हाँ, आज इतनी ही स्पीड से जॉब तक जाना पड़ेगा। कोई बात नहीं, हाँ, आज लेट होगा तो अभी कोई नहीं बात, क्योंकि स्पीड से नहीं ड्राइव कर सकते क्योंकि ऑलरेडी स्नो चालू है और वो भी हैवी वाला है, स्लो भी नहीं हो रहा है। लोगन का सिग्नल भी चालू रखो भाई, भाई बंद करना जरूरी ही दोस्त। ते भाविया कर है जो इन्हें ये हम जो अंदर के रोड से जाते हैं वो तो देखिए आप, कितना मतलब पूरा वाइट रोड तो दिख ही नहीं रहा है। आज तो एक दो कार तो ऐसे भी वहाँ मिली, पता नहीं बिगड़ गई थी या पता नहीं क्या हुआ था। स्नो साफ करने वाले भी निकल गए हैं, पर अभी तो शायद अभी नहीं करेंगे, थोड़ी देर बाद करेंगे वो लोग भी। फ्रेंड्स आ गए हैं जॉब पर और ये देखिए हमारा जॉब का पार्किंग लॉट। ये देखिए पार्किंग लॉट पे पार्क करने की भी लाइन या कुछ भी नहीं दिख रहा, पूरा भरा पड़ा है। और चलिए चलते हैं धीरे धीरे जॉब की तरफ। बस धीरे धीरे से जा रहे हैं और स्नो अभी भी चालू ही है। शिट। बस आ गए, ऑफिस में जा रहे हैं।
fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. गुड आफ्टरनून, जय श्री कृष्ण, वेलकम बैक टू पूजन डायरीज। कैसे हो फ्रेंड्स आप सब? हम एकदम फाइन एंड हेल्दी। तो बस आज जॉब से थोड़ा सा लेट हो गया, बहुत काम था फ्रेंड्स, क्या ही बताऊं मैं। 2-3 दिन से तो मेरी हालत टाइट हो जाती है और आज तो जैसे तैसे जॉब पर पहुंचे थे। आज भी बहुत लोगों ने कॉल आउट कर लिया था। बाय द वे वेदर अभी भी इतना ही अच्छा नहीं है, ठीक ठाक है, स्नो बंद हो चुका है पर शाम को वापस होने वाला है। तो बस थक गए आज भी। घर जाके तो पहले आराम करूँगी मैं थोड़ा, क्योंकि मेरे में इतनी सी भी एनर्जी नहीं है, इतनी मैं थक गई हूँ। और सुबह तो माय गॉड बहुत सी, मेरी फ्रेंड के सामने तो आज मतलब जॉब पर है मेरी फ्रेंड, उसने बोला कि उसके तो सामने ही एक कार ने पूरा मतलब ऐसे घूम गई, मतलब स्लीप हो गई थी या। तो ऐसा भी होता है, मेरा भी एक बार ऐसा हुआ था, मतलब ऐसे घूमी नहीं थी पर ऑफकोर्स ऐसे स्लिप कर जाती है कार पूरी, तब ज़्यादा डर लगता है कि पता नहीं, क्योंकि पीछे से भी सब कार आ जाती है, उतने में जो कोई टकरा गई तो मतलब लग जाती है। तो इसमें ये बहुत संभलना पड़ता है। पर हम तो बहुत ही कम स्पीड पे आए थे आज, है ना, और जा भी कम स्पीड पे ही रहे, और जा ही कम स्पीड पे ही रहे हैं। मैक्सिमम 20 की स्पीड करते हैं, अदरवाइज उससे ज़्यादा तो करते ही नहीं है। उतनी स्लो पर ही गाड़ी चल रही है ताकि ब्रेक भी लगानी ही ना पड़े, क्योंकि ब्रेक करते ऐसा करते हैं ना तब वो प्रॉब्लम आ जाता है। चलिए तो आपको थोड़ा सा बाहर का व्यू तो दिखाई देती हूँ मैं, क्योंकि बहुत ही इतना स्नो हुआ है, माय गॉड। और ये देखिए अभी यहाँ से जाएगा, ये स्नो वाले तो आज घूम ही रहे हैं कब से। वो ड्यूटी पे आज उनकी ड्यूटी बहुत भारी है, पर आज कब से वो लोग लगे हुए हैं। चलो आपको बाहर का व्यू दिखा देते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, बाहर का व्यू कुछ इस तरह से। वेदर बहुत ही खराब है, कल पता नहीं अभी कैसा है, मैंने देखा नहीं कल कैसा है। आज शाम तक है फिर, हाँ आज शाम तक ही है, पर कल ऐसी जैसा हो जाएगा वो प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि ये डाउन जाएगा, ऐसा ही कुछ होगा तो ये सारा स्नो। और फ्रेंड्स यहाँ पर इतना अच्छा है कि यहाँ पर कंपेयर टू अदर स्टेट यहाँ पर है ना थोड़ा सा कम स्नो होता है। अदरवाइज हमने सुना कि मतलब बॉस्टन में है, राइट, उधर भी ज़्यादा है ना। हाँ बॉस्टन न्यू जर्सी उधर उस तरफ बहुत ही स्नो है उस तरफ। तो उस टाइम पे बहुत ही तकलीफ हो जाती है, बहुत। और मैंने एक चीज़ देखा यहाँ पर तो अच्छा है कि एटलीस्ट सबके पास कार है, इसलिए सब लोग मतलब थोड़ा सा ओछा रिस्क रहता है, रिस्क भी ओछा रहता है। और कम हाँ सॉरी थोड़ा गुजराती आ जाता है ना बंदे भाई, गुजराती है तो फिर गुजराती तो बोलना ही पड़ेगा ना फ्रेंड्स, क्यों नया बोले। तो क्या बोल रही थी वो भी बुलवा दिया आपने। हाँ, रिस्क कम होता है। हाँ रिस्क कम होता है उधर, सॉरी रिस्क ज़्यादा होता है उधर, क्योंकि रिस्क भी नहीं, उसको क्या बोलते हैं, कार नहीं होती तो ऑफकोर्स आपको ऐसी टाइम में भी आपको बाहर जाना पड़ता है, मतलब ना कार हो ना कुछ हो, तो आप समझिए ऐसा वेदर में आपको अगर चल के जाना हो, बस पकड़नी हो, बहुत ही टफ होता है वो सब। पर वैसा स्ट्रगल भी करते हैं सब, बहुत लोग करते हैं, मैंने खुद ने भी किया है तो ऑफकोर्स तो आई नो
वो वेदर में आप देखिए ये बाहर का वेदर, ऐसे वेदर में अगर आपको चल के जाना पड़े और बस पकड़नी पड़े, इट्स टू टफ। तो उसको बोल सकते हैं स्ट्रगल लाइफ का, कि कैसे ऐसे वेदर में दौड़ के बस पकड़नी होती है, कितने सारे जैकेट पहनने होते हैं, ये 2-3 तो कैप पहननी पड़ती है, उसके बाद भी हाथ फ्रीज हो जाते हैं, तो बहुत टफ होता है। तब लगता है कि हाँ कार है तो बहुत अच्छा है इधर। तो ऐसा सब है फ्रेंड्स, ऐसा भी लाइफ में स्ट्रगल आता है तो करना पड़ता है, तभी जाके इसमें बैठे हैं आज, राइट। और अभी ऐसा होता खड़ी है। है कार तो वापस हो रहा है। हाँ स्नो शुरू हो गया। हम हो जॉब गया से निकले वापस। तब नहीं था, राइट। अब बढ़ गया, हम जॉब से निकले तब नहीं था, तब बंद था, पर अभी वापस शुरू हो गया है। चलो बहुत ज्यादा बढ़ गया है। हाँ चले आपको बाहर का दिखाती हूँ, मैं अपने आप को क्यों दिखाती रहूँ। चलो नहीं, हम काले तो मुझे ये देखिए वापस शुरू। चलिए आने સિગ્નલ તો મારે કશું ઉભો રહેલા તો લાલ જ છે, બધાનું લાલ છે એટલે હા તો બધા જ ઉભા રહ્યું કે છે, કોઈ કશે જવાનું નથી। ચાલો તારે ભગાવો। स्नो के तो ठर जम गए हैं फ्रेंड्स बाहर, तो વધી ગયો। है ने स्पीड में આવે જાડું તો મોટા છે, પછી કરતા આપણે મોર્નિંગ માં આયા હતા ના કરતા, રાઈટ। पाछू जमવાનું। बस कार ही साफ करते रहेंगे आज तो पूरा दिन, सुबह की, अभी जॉब से निकले तब वापस की। अब नहीं करेंगे, कल सुबह करेंगे। जो होगा वो कल देखा जाएगा। ना स्नो बड़ा फरियाद कर रहा है बच्चे बच्चे। ये हमारी स्ट्रीट के अंदर तो देखिए आप लोग, इतना सारा, अच्छा है कि रोड क्लीन है, पर ये स्नो ज्वाड़ा से बगा એ પેલું ક્લીન કરે છે ને એ છે। माय गॉड, और अभी भी चालू ही है। और ये देखिए અને આપણું પેલું પાણી તો જડો જડો બધા ફરવા નીકળેલા પાછા। चलो ये रम्मा हाँ नाउ एवरीबॉडी इज क्लीनिंग, सब लोग क्लीन कर रहे हैं, क्योंकि रोड तो क्लीन करके जाते हैं पर खुद का वॉकवे तो खुद ही क्लीन करना पड़ता है ना, इसलिए अभी सब लोग लग पड़ेंगे, क्योंकि फिर बहुत ज्यादा हो जाता है ना, तो फिर वो बहुत हैवी होता है क्लीन करने के लिए। चलो आगे क्या अपने अभी तो कार रख दी है, बाद में देखते हैं, थोड़ा सा क्लीन करना पड़ेगा इस तरफ से। अभी भी चालू हुई है स्नो, माय गॉड थर जम गए हैं इधर तो। भी आए थे ना, हाँ। $10 ले जाते वो कर देते फटाफट। हाँ। मैं सुबह से आया ही नहीं कोई भी। 12 उस बजे तरफ हमने देखा, पर अभी वो पता नहीं कम्युनिटी वाले थे, क्योंकि उन्होंने तो वेस्ट जिनका पहना था, शायद वो कम्युनिटी वाले वो थे। तो नहीं एकदम teenagers जो हाँ होते हैं ना, हाँ हाँ वो हाँ आते हैं लाइक 2 बजे के आसपास लंच टाइमिंग में कोई भी नहीं आया, नहीं तो मैं $10 देके करा अच्छा है देती। ना, राइट 10 में पूरा। हाँ क्या वही तो, मीटिंग पे मीटिंग चल रही है। हाँ तो वापस बस सोचा थोड़ा सा वापस घूम आते हैं आज, आइस થઈ ગયેલું है આઈસ થઈ ગયેલું લાગે। हाँ या तो निकले हैं वापस। आज तो बहुत ही ज़्यादा है आइस, और दिखाती हूँ आपको। तो घर के पास भी सब क्लीन कर दिया जनक ने, तो वहाँ पे भी कार के आसपास सब साफ़ हो गया। और उस दिन जो हमने आपको दिखाया था ना, हमारा छोटा सा क्या बोलते हैं इसको, या तालाब, तो वो आइस हो चुका है, दिखाती हूँ मैं आपको। तो ये देखिए
इस तरफ ये पूरा आइस हो चुका है, थोड़ा सा पानी है, और इस तरफ का पार्ट तो पूरा आइस बन गया है और बहुत ही ज़्यादा है आइस। ओह माय गॉड, वो बड़े वाला भी आइस हो चुका है। चलिए थोड़ा नज़दीक जाके दिखाती हूँ आपको। वाह, व्हाट अ व्यू। हाँ या आज इतना अच्छा है कि आज विंडी थोड़ी कम है। लास्ट टाइम जो हम आए थे ना, उस दिन विंडी बहुत ही ज़्यादा थी, इसलिए ठंड भी ज़्यादा लग रही थी हमें। आज थोड़ी सी कम है। और ये तरफ का जो बड़ा वाला है ना, उस तरफ ये लोग अभी जनक पकड़ गए। थक गए। नहीं, आज मेरा हाथ भी बहुत पेन हो रहा है, दुख रहे हैं मुझे। थोड़ा तो- सा ही चलो बगा। हाँ कहीं नहीं आता रोड अच्छा। ओह तो माय बस गॉड, देखिए हाँ जो बच्चे ने आपको आइस ये है। देखो, ये तो पूरा आइस हो चुका है। ऐसा होता है, आपको दिखाता हूँ, ये पूरा आइस। या और ये देखिए, डॉग को भी खेल रहे हैं और इनको भी मजा आ रहा है। तो बस देखिए, ये पीछे तो पूरा वाइट है और हम वाइट में ही खेल रहे हैं पूरा। जाने ना ना। ये थोड़ा अभी बंद हो गया ना, तो काफी अच्छा लग रहा है ना। इसका बदला लिया जाएगा। इसका बदला अब भी लिया जाएगा, अब भी लिया जाएगा। तो थोड़ा खेल लेते हैं हम भी, चलो। तो अभी ये कुछ बनाया जा रहा है और देखते हैं फाइनल इसका रिजल्ट क्या आता है। तो स्नो की भरपूर मज़ा लिया जा रहा है और एटमॉस्फेयर देखिए, अभी ऐसा लग ही नहीं रहा है कि स्नो हुआ है। तो ये फ्रेंड्स पता नहीं क्या बना है, मैं बना रही थी, जनक पर बना है पता नहीं कौन सा कुछ अजीब सा इंसान। तो बस चलिए, कुछ नहीं, जो भी बना। और ये पता नहीं कहाँ जा रहे हैं वापस। वो मज़ा ले रहे हैं स्नो की, बहुत सी अच्छी वाली। और उस तरफ भी देखिए, सब लोग निकल पड़े हैं खेलने के लिए। पर ये जो आइस बन जाता है ना, ओह माय गॉड, ये मैंने फर्स्ट टाइम देखा है ऐसे लाइव, ऐसे नज़रों से। पानी के ऊपर पूरा सा स्नो बिछा हुआ है। वाह, so beautiful। जनक कहाँ गए? कुछ बनाया इन्होंने वापस, देखते हैं। आई डोंट नो व्हाट ही इज डूइंग। ओह, नाउ इज लुक्स जनक। अभी जनक बन गया, ये देखिए, मोटा सा। जाकर मैं तुमने मोटा की दूँ। नाइस, देखिए सेम है ना। हाँ सेम है, सेम। फ्रेंड्स तो बहुत एंजॉय किया, मज़ा आ गया। स्नो का तो हमने भरपूर, मतलब ऐसे निचोड़ के ऐसे क्या ही बताऊँ मैं, मज़ा आ गया इस बार। ये फर्स्ट टाइम मेरा और जनक का फर्स्ट टाइम। जाओ ऊपर, તમને પૈસા ને આવે તમારો બી નંબર। તો
ये फर्स्ट टाइम मेरा। हाँ चलो। तो ये मेरा और जनक का फर्स्ट टाइम है स्नो में। अभी मैं क्या बोल रही थी, जनक ने सब कुछ ऐसे हाँ तो बस समझ जाइए, बहुत मज़ा आ गया और हमने बहुत अभी है ना किसी की लगने वाली है थोड़ी देर में ऊपर तो हमेशा ना अभी शायद देखिए अभी विंडी शुरू हो गई है और शाम के बजे हैं 5:30। तो बस काफ़ी एंजॉय कर लिया। लेती हूँ उनको बाद में मैं, देखिए। तो चलिए फ्रेंड्स, ये मज़ा करके जा रहे हैं ना, अभी लगाते हैं उनकी झाड़ू। जल्दी अब जो जल्दी पहलू जो पहली साइड है। चारा वो ये ओवर एक्टिंग फ्रेंड्स। हाँ ओवर एक्टिंग के $5 काट दीजिए इसके अंदर से। मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। काट दीजिए। यस बदला ले लिया है मैंने फाइनली। मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। आज तो बहुत खेले हम, मतलब स्नो को वसूल कर लिया। हाँ, जैसे वो रेगिस्तान में रेत में खेलने आए हो ना, ऐसा लगा। स्नो को वसूल कर लिया। देखिए यहाँ पर है ना कुछ ऐसी चीज़ें होती है कि जहाँ पर आपको पे करके फिर जाना पड़ता है आइस में खेलने के लिए। तो ये नेचुरली हो रहा है और फ्री में, तो फिर क्यों ना खेल रहे हम, क्यों वहाँ पे करके फिर जाना है, राइट। तो फिर नेचुरली में मज़ा कीजिए। तो बस कर लिया हमने और बहुत मज़ा आया। तो आज मेरा तो इन्हीं फर्स्ट टाइम है, राइट। बहुत अच्छा लगा। यस थैंक यू सो मच। तो चलिए फ्रेंड्स, व्लॉग का एंड भी यही करते हैं। आज वाइट बादलों के बीच में 2 पंछियों के साथ आज कुछ अच्छे से मस्त मजे किए हैं हमने बहुत। और आज आपको सिर्फ स्नो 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 ही दिखा होगा। अभी थोड़े दिन वही चलेगा जब तक ये है। जब तक ये है तो कुछ नया दिखेगा। यस वरना आप लोग भी आई नो किचन देख हम दोनों को देख देख के बोर हो जाओगे इससे अच्छा कुछ यार। नहीं। थोड़ा सा नया आप भी देख लीजिए। और यूएसए में कैसा सब होता है तो वो भी Yeah. आप लोगों को पता चलेगा। तो चलिए आज का ब्लॉग यही पे एंड करते हैं। यस कल मिलते हैं फिर कुछ नई बातों के साथ, कुछ नई जगह पे ऐसे जाके नई enjoy भी एटमॉस्फेयर कर के साथ Yeah. और नए मूड के साथ। तो बस फ्रेंड्स बने रहिए हमेशा हमारे साथ, ऐसे ही आपके और प्यार ऐसे के ही साथ। सपोर्ट करते रहिए। यस तो मिलते हैं कल वापस नई स्माइल के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। बाय बाय, गुड नाइट, जय श्री कृष्ण, टेक केयर, एंजॉय।